Good morning, students. In the last video of class 12 business studies, we discuss the chapter number eight, that is controlling. Under this chapter, we discuss the concept and definition of controlling, nature and feature of controlling, that is goal oriented, pervasive, continuous, backward looking as well as the forward looking. And as well as we discuss the importance of controlling. Controlling helps to achieve an organization goal. With the help of controlling, we judging accuracy of a standard, making efficient use of resources, improving employees' motivation, ensuring order and discipline, and facilitating coordination in action. In today's video, we will move to the next topic of this chapter, that is controlling. The topic is limitation of controlling. You know very well, controlling is a process in which we measure the actual performance against a specific standard, calculate deviation, and taking corrective action for the future. So the controlling process is not the last function of the management. It helps to design, construct for the future plan. Controlling process has its own significance. It provides a various benefits to the organization, but some kinds of barriers which affect the process of controlling. So the limitation of controlling indicates the drawbacks or barriers in the implementation, the effective controlling process. Let's discuss it. The process of controlling suffers due to the following reason. The first one, difficulty in setting quantitative standard. You know very well कि जब भी हम controlling process को establish करते हैं, implement करते हैं, तो सबसे पहला हमारा step होता है कि हम अपने actual performance को standards के साथ compare करते हैं. But the fact is very important कि how we will decide the standard in quantitative form. यानी सबसे बड़ी problem ये होती है controlling में कि हम जो अपने actual performance को measure कर रहे हैं उसके लिए स्टैंडर्ड डिसाइड करना, और किस तरह का स्टैंडर्ड, क्वांटिटेटिव स्टैंडर्ड डिसाइड करना, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट पॉइंट होता है. कंट्रोल सिस्टम इज इफेक्टिव व्हेन स्टैंडर्ड आर डिफाइंड इन क्वांटिटेटिव टर्म्स, बट इन सम केसेस लाइक एम्प्लॉय मोरल, जॉब सेटिस्फेक्शन, इट इज नॉट पॉसिबल टू सेट क्वांटिटेटिव स्टैंडर्ड. इन द एब्सेंस ऑफ दीज स्टैंडर्ड, मेजरमेंट एंड कंपैरिजन बिकम डिफिकल्ट. यानी अगर हम क्वालिटेटिव स्टैंडर्ड की बात करें एंड क्वांटिटेटिव, ठीक है, तो डिफिकल्टी इन सेटिंग क्वांटिटेटिव स्टैंडर्ड मींस ये कि जैसे अगर हमने ये डिसाइड कर लिया कि हमें पर डे 100 यूनिट्स प्रोड्यूस करना है, 500 यूनिट प्रोड्यूस करना है, तो इन स्टैंडर्ड को डिसाइड करना इजी है. बट क्या हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि एम्प्लॉयज़ का मोरल हाई होना चाहिए, जॉब सेटिस्फेक्शन एम्प्लॉयज़ में ज़्यादा होना चाहिए? आखिर हम इस स्टैंडर्ड को कैसे डिसाइड करें, हम कैसे मेज़र करेंगे कि हमने जैसा मोरल चाहिए एम्प्लॉयज़ का आज वैसा ही मोरल है? हम कैसे डिसाइड करेंगे कि जो एम्प्लॉयज़ का सेटिस्फेक्शन लेवल है अकॉर्डिंग टू देयर जॉब वो ज़्यादा है एंड कंपेयर टू द प्रीवियस सिचुएशन? तो जब हम क्वालिटेटिव स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो क्वालिटेटिव स्टैंडर्ड को हम इजीली मेज़र नहीं कर सकते, उसके स्टैंडर्ड को इजीली डिसाइड नहीं कर सकते. और जब हम स्टैंडर्ड ही डिसाइड नहीं कर पाते हैं तो हम परफॉर्मेंस को मेज़र भी नहीं कर सकते और ना ही उनका कंपैरिजन कर सकते हैं विद द स्टैंडर्ड. जैसे मैंने स्टैंडर्ड रख लिया एम्प्लॉयज़ मोरल, जॉब सेटिस्फेक्शन, बट हम कैसे मेज़र करेंगे कि किसी पर्टिकुलर बंदे के अंदर मोरल हाई है, जॉब सेटिस्फेक्शन है? तो ये इस तरह की सिचुएशन कंट्रोलिंग में देखने को मिलती है. द सेकेंड ड्रॉबैक्स और लिमिटेशन ऑफ कंट्रोलिंग, दैट इज लिटिल कंट्रोल ऑन एक्सटर्नल फोर्सेस.
there are certain external forces, factors like changes in government policies, technological changes, competition, which are beyond the control of the organization. Thus, controlling such factor becomes difficult. अगर हम controlling की बात करते हैं तो controlling में हमारा standard के साथ compare करना, actual performance को measure करना, standard को decide करना और corrective action निकालना ही नहीं होता, बल्कि पूरे ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस पे कंट्रोल इस्टेब्लिश करना होता है। लेकिन मैंने शुरू में ही बताया इन द चैप्टर नंबर 3 बिजनेस एनवायरनमेंट में कि मैनेजमेंट के जितने भी फंक्शन हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, इन सब से हम सिर्फ और सिर्फ इंटरनल फैक्टर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। कुछ फोर्सेज ऐसे होते हैं जिन पर हम कंट्रोल इस्टेब्लिश नहीं कर सकते, उनके लिए हमारे पास कोई सॉल्यूशन नहीं है। ऑर्गेनाइजेशन विद द हेल्प ऑफ कंट्रोलिंग प्रोसेसेस सिर्फ इंटरनल प्रॉब्लम्स, इंटरनल फैक्टर्स से हुए प्रॉब्लम्स को ही जज कर सकता है, उसका सॉल्यूशन निकाल सकता है। बट जो एक्सटर्नल फोर्सेस से जो भी चेंजेस आ रहे हैं, जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उनको हम तभी हैंडल आउट कर सकते हैं जब एक्सटर्नल फोर्सेस हमारे फेवर में होंगे। जैसे गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज हो गई, टेक्नोलॉजिकल चेंजेस हो रहे हैं, कॉम्पिटिशन का लेवल बहुत हाई हो रहा है, सो उस लेवल में हम कंट्रोलिंग उस पर ज़्यादा से ज़्यादा एस्टेब्लिश नहीं कर सकते क्योंकि वो मेरे हाथ में नहीं है। द थर्ड वन इज़ रेसिस्टेंस फ्रॉम एम्प्लॉयज। एम्प्लॉयज ऑफन रेस्ट्रिक्ट कंट्रोल एज दे कंसीडर इज एट रिस्ट्रिक्शन और बाउंडेशन ऑन देयर फ्रीडम। दैट इज एग्जाम्पल गिवन, एम्प्लॉयज माइट रेसिस्ट वर्किंग अंडर क्लोज सुपरविजन ऑफ CCTVs एंड कैमराज। जनरली जब हम कंट्रोलिंग एस्टेब्लिश करते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, तो कंट्रोलिंग का मतलब होता है कि आप सही डायरेक्शन में चलें, अपने गोल को अचीव करने की दिशा में चले। जैसे फर्स्ट क्वार्टर में कंपनी ने एनालिसिस किया कि कंपनी अभी भी अपने टारगेट से 20% पीछे चल रही है, एक एनालिसिस हुआ। नेक्स्ट, और ये कमी देखी गई, ये पाया गया कि प्रोडक्शन उतने अच्छे ढंग से नहीं हो रहा, एम्प्लॉयज़ 8 घंटे की जगह 7 घंटे ही काम कर रहे हैं, 6 घंटे ही काम कर रहे हैं। कुछ एम्प्लॉयज़ ऐसे हैं जो बाकी एम्प्लॉयज़ को क्या कर रहे हैं, काम करने में कोऑर्डिनेट नहीं कर रहे हैं। इस तरह की प्रॉब्लम सपोज आई, तो अब टॉप लेवल मैनेजमेंट ने ये कंसीडर किया कि अब मैं जितना प्रोडक्शन प्रोसेस होगा वो एक CCTV कैमरे में होगा, और हम ये फोकस करेंगे कि कौन बंदा कोऑर्डिनेशन नहीं कर रहा, कौन एम्प्लॉयज़ अपना प्रोडक्शन में 100% कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है, और जिसके कारण हमारा जो प्रोडक्शन है, हमारा जो टारगेट है, वो 20% लेस है, यानी हम अपने टारगेट से 20% पीछे चल रहे हैं। अगर ऐसे ही हालत रहा तो एट द एंड ऑफ द अकाउंटिंग ईयर हमें बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। सो इस तरह की पॉलिसीज़ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन अडॉप्ट की ताकि उसे लॉस न बियर करना पड़े। एम्प्लॉयज़ उसका विरोध करते हैं, यानी कंट्रोलिंग प्रोसेस को वो अपना फ्रीडम के लिए बाउंडेशन मानते हैं, और ये उनका ये मन में ये भी आता है कि कुछ लोगों के कारण हम सबको क्यों सजा दें। तो यानी वो 24 घंटे, जितने देर अगर वो ऑर्गेनाइजेशन में वर्क करेंगे उतने देर उनके सामने कैमरा रहेगा, उन्हें कैमरे के टाइम रहना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं उनकी फ्रीडम, उनका इनफॉर्मल स्पेस कहीं ना कहीं दिक्कत करता है। सो कंट्रोलिंग के लिए ये भी एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक होता है। द फोर्थ वन इज़ कॉस्टली अफेयर। कंट्रोल इज़ अ कॉस्टली अफेयर एज इट इन्वॉल्व अ लॉट ऑफ एक्सपेंडिचर, टाइम एंड एफर्ट। अ स्मॉल फर्म कैन नॉट अफोर्ड टू इंस्टॉल एन एक्सपेंसिव कंट्रोल सिस्टम। द कॉस्ट ऑफ कंट्रोल सिस्टम शुड नॉट एक्सीड द बेनिफिट डेराइव फ्रॉम इट। यस, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि देखिए, कंट्रोल एक अलग सा प्रोसेस है, इसमें हम बहुत सारे काम करते हैं, स्टैंडर्ड डिसाइड करते हैं, एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं परफॉर्मेंस अप्रेजल, और फिर कंपेयर करते हैं कि हमने अपने टारगेट्स के अकॉर्डिंग कितना काम किया और नहीं किया, तो उसके लिए क्या क्या करेक्टिव एक्शंस हो सकते हैं। इसमें काफ़ी पैसा लगता है, काफ़ी टाइम लगता है, काफ़ी एफर्ट्स लगता है। इसके लिए भी कई मैनेजर्स होते हैं, सुपरविजन होते हैं, सुपरवाइज़र होते हैं, कंट्रोलिंग इंस्पेक्टर होते हैं, तो उनको भी तो सैलरी चाहिए। यानी ये सारा काम जो है कहीं ना कहीं एक्सपेंडिचर को शो कर रहा है। तो अगर हम कंट्रोलिंग प्रोसेस के एक लिमिटेशन देखें तो वो ये है कि ये एक एडिशनल कॉस्ट होता है ऑर्गेनाइजेशन के लिए, इनकम इन एडिशन टू द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। अगर हम किसी गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोवाइड कर रहे हैं या प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो उसके एक्स्ट्रा चार्जेस के रूप में इसको हम लोग बॉन्ड करते हैं। बट इसके लिए एक सजेशन भी दिया गया है कि हमें कंट्रोलिंग प्रोसेस को पे उतना ही खर्च करना चाहिए जितना हमें इससे बेनिफिट मिल रहा हो, ठीक है। और जनरली कॉस्ट कंट्रोलिंग जो है सिस्टम है, ये कहीं ना कहीं हमारे प्रोडक्ट की कॉस्ट को भी क्या करता है, इंक्रीज करता है। जैसे अगर आप किसी गुड्स एंड सर्विस को प्रोड्यूस कर रहे हो, प्रोवाइड कर रहे हो,
तो आपने फाइव वर्कर रखे हैं, तो फाइव वर्कर की सैलरी तो उसके उसकी कॉस्ट का पार्ट है ही। एक दो बंदे को आपने इसलिए रखा है जो एनालाइज़ करें कि काम सही ढंग से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, काम अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्टिव हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो उनकी भी तो सैलरी, इट इज़ अ पार्ट ऑफ द कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट। ऑर्गेनाइजेशन कहाँ से पैसा देगा उनको, यानी कहीं ना कहीं उनकी भी सैलरी उस प्रोडक्ट की कॉस्ट को इंक्रीज़ करेगी, और जिससे उस प्रोडक्ट की मार्केट प्राइस इंक्रीज़ होगी, और जब किसी प्रोडक्ट की मार्केट प्राइस इंक्रीज़ होगी तो उसकी डिमांड भी क्या होगी, डिक्लाइन। ओके, तो इन सारे लिमिटेशंस को हमने स्टडी किया कि व्हाट आर द लिमिटेशन ऑफ कंट्रोलिंग। दैट इज फर्स्ट वन इज डिफिकल्टी इन सेटिंग क्वांटिटेटिव स्टैंडर्ड, लिटिल कंट्रोल ऑन एक्सटर्नल फोर्सेस, दैट इज फोर फैक्टर्स, रेजिस्टेंस फ्रॉम एम्प्लॉयज एंड कॉस्टली अफेयर। नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज रिलेशनशिप बिटवीन प्लानिंग एंड कंट्रोल। यू नो वेरी वेल कंट्रोलिंग इज अ बैकवर्ड एज वेल एज फॉरवर्ड लुकिंग। आपने अभी भी ये फीचर्स में पढ़ा कि कंट्रोलिंग एक क्वाइन की तरह है जिसका दो साइड है, हेड एंड टेल, बैक साइड एंड फ्रंट साइड। उसी तरह कंट्रोलिंग जो है वो दोनों टर्म से जुड़ा हुआ है, अपने पास से भी और अपने फ्यूचर से भी, क्योंकि ये फॉरवर्ड लुकिंग भी एज वेल एज बैकवर्ड लुकिंग है, जिसको हम लोगों ने प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस किया है। सो प्लानिंग और कंट्रोलिंग के बीच में एक अटूट रिश्ता अगर हम बात करें, अगर प्लानिंग नहीं होगा तो कंट्रोलिंग नहीं होगा, और कंट्रोलिंग नहीं होगा तो प्लानिंग नहीं होगा। इसका मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपको प्रेजेंट करता हूँ, फिर इस पे हम लोग डिस्कशन पे वापस लौटते हैं। देखिए, प्लानिंग जो है वो ये डिसाइड करता है व्हाट टू डू, हाउ टू डू, व्हेन टू डू, बाय होम टू डू, व्हेन टू डू, यानी एक तरह का ये स्टैंडर्ड प्रेजेंट करता है। कंट्रोलिंग क्या करता है, उस प्लानिंग के अकॉर्डिंग हमारा ऑर्गेनाइजिंग हुआ कि नहीं हुआ, स्टाफिंग हुआ कि नहीं हुआ, डायरेक्टिंग हुआ नहीं कि नहीं, वो निकालता है। यानी प्लानिंग में हम प्लान करते हैं और कंट्रोलिंग में उस प्लान की एफिशिएंसी को चेक करते हैं, चेक कर लिया। कंट्रोलिंग के बाद, कंट्रोलिंग फिर फ्यूचर जब हम प्लान करेंगे तो कंट्रोलिंग से जो रिजल्ट आए होंगे, जो करेक्टिव एक्शन आए होंगे, जो डेविएशन आए होंगे, उनको ध्यान में रख कर फिर प्लान करेंगे। यानी प्लानिंग हेल्प्स टू द कंट्रोल एंड हेल्प्स एंड कंट्रोल हेल्प्स टू द न्यू प्लान। यानी प्लानिंग कंट्रोलिंग के लिए बेस होती है, जिसके हेल्प से हम कंट्रोल करते हैं, और कंट्रोल से आने वाले रिजल्ट से हम नए प्लान की ओर मूव होते हैं। ओके, सो द प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग आर इंटर रिलेटेड एंड इंटरडिपेंडेंट, बोथ ऑफ देम आर फॉरवर्ड लुकिंग एज वेल एज द बैकवर्ड लुकिंग इन फंक्शन। दोनों ही प्लानिंग हो चाहे कंट्रोलिंग, दोनों बैकवर्ड भी हैं और फॉरवर्ड लुकिंग भी हैं। प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग आर इंटर रिलेटेड एंड इंटरडिपेंडेंट, प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग आर इन सेपरेबल ट्विन्स ऑफ मैनेजमेंट, दे आर इंटर रिलेटेड एंड इंटरडिपेंडेंट फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। प्लानिंग इज द बेस ऑफ कंट्रोलिंग फंक्शन एज कंट्रोलिंग इन्वॉल्व मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस अगेंस्ट द स्टैंडर्ड टू एनालाइज डेविएशन एंड टेक करेक्टिव एक्शन, दस कंट्रोलिंग इज इम्पॉसिबल विदाउट प्लानिंग। यानी कंट्रोलिंग प्लानिंग के बिना कुछ नहीं, क्योंकि कंट्रोलिंग में हम क्या करते हैं, परफॉर्मेंस को मेज़र करते हैं, स्टैंडर्ड को डिसाइड करते हैं, एनालाइज करते हैं डेविएशन को, और करेक्टिव एक्शन लेते हैं। तो प्लानिंग ही तो हमें सब बताता है कि हमारा स्टैंडर्ड क्या है, हमारी ऑब्जेक्टिव क्या है। एंड प्लानिंग विदाउट कंट्रोलिंग इज़ मीनिंगलेस। अब प्लानिंग के बिना कंट्रोलिंग हो सकता है? नो सर, नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? बिकॉज इन द अब्सेंस ऑफ कंट्रोलिंग इट इज़ इम्पॉसिबल टू मॉनिटर द प्रोग्रेस एंड कीप अ चेक ऑफ प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ प्लान। यू नो प्लानिंग में आपने पढ़ा था द लास्ट स्टेप ऑफ प्लानिंग इज़ फॉलो अप। उसमें हम लोग क्या करते हैं, प्लान को जब इम्प्लीमेंट करते हैं तो चेक करते हैं कि हमारा प्लान अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्ट सक्सेसफुल रहा है कि अनसक्सेसफुल रहा है। तो वो कैसे पता चला है, विद द हेल्प ऑफ कंट्रोलिंग। यानी कंट्रोलिंग ही हमें हेल्प करता है जो ये बताने के लिए कि जो हमने प्लान बनाया है वो प्लान का प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन हुआ है या फिर नहीं हुआ। यानी विदाउट कंट्रोलिंग प्लानिंग विल फेल टू अचीव ऑब्जेक्टिव। यानी विदाउट कंट्रोलिंग हम ये नहीं पता कर सकते कि प्लानिंग अपने गोल को अचीव किया कि नहीं किया। प्लानिंग इज़ अ थिंकफुल प्रोसेस वाइल कंट्रोलिंग इज़ एन एग्जीक्यूटिव फंक्शन। प्लानिंग में हम सोचते हैं और कंट्रोलिंग में उसी सोच को हम इम्प्लीमेंट करते हैं। वाइल प्लानिंग इन्वॉल्व क्रिएटिंग थिंकिंग इमेजिनेशन एंड साउंड जजमेंट, कंट्रोलिंग इंश्योर डेट सच डिसीजन आर कन्वर्टेड टू डिजायर्ड एक्शन। यानी उस थिंकिंग को, उस इमेजिनेशन को, उस जजमेंट को हम कन्वर्ट करते हैं। द प्लानिंग इज प्रिस्क्रिप्टिव एंड कंट्रोलिंग इज इवेल्युएटिव। यस, प्लानिंग जो है एक प्रिस्क्रिप्टिव है। जैसे आप डॉक्टर को दिखाने जाते हैं, ठीक है,
आपकी कोई बीमारी थी, आपने एक डॉक्टर को दिखाने ले गए, डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्रिप्शन लिख के दे दिया कि एक महीने एक हफ्ते आप दवाई खाइए, ये ट्रीटमेंट करिए, आपने उनके इंस्ट्रक्शन को फॉलो किया, एंड देयर आफ्टर एट द एंड ऑफ पर्टिकुलर पीरियड यानी एक महीने और एक हफ्ते बाद वो फिर से आपका चेकअप कराएंगे और पता करेंगे कि आपका जो टेस्ट है उसमें आप सक्सेसफुल हैं कि नहीं। टेस्ट मीन्स व्हाट, ये आपका ब्लड टेस्ट होगा या आपका एक्सरे होगा, वॉट एवर, जिससे वो पता करेंगे कि आपको जो बीमारी थी वो दूर हो गई कि नहीं दूर। यानी शुरू में उन्होंने प्लानिंग किया, आपको प्रिस्क्रिप्शन दिया, आपके गोल के अकॉर्डिंग आपको कैप्सूल दिया, आपको दवाइयाँ दी, आपको इंजेक्शन दिया, और उसके बाद जब आपने प्रॉपर कोर्स कंप्लीट कर लिया तो आपको कंट्रोल भी इस्टेब्लिश किया कि उस बीमारी से आप दूर हुए कि नहीं, जो होता है कंट्रोलिंग का पार्ट, दैट इज एग्जीक्यूटिव पार्ट, इवेल्युएटिव पार्ट। तो प्लानिंग एक प्रिस्क्रिप्टिव पार्ट है और कंट्रोलिंग जो है इवेल्युएटिव पार्ट है कि हम अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाए हैं कि नहीं कर पाए हैं। सो द नेक्स्ट पॉइंट इज प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग आर फॉरवर्ड लुकिंग एज वेल एज बैकवर्ड लुकिंग फंक्शन। हाउ, लेट डिस्कस इट। द फर्स्ट वन इज एज अ प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग एज अ बैकवर्ड लुकिंग एंड फॉरवर्ड लुकिंग। द फर्स्ट वन इज प्लानिंग इज अ फॉरवर्ड लुकिंग फंक्शन। प्लानिंग इन्वॉल्व सेटिंग ऑब्जेक्टिव एंड डिसाइडिंग द फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन एंड टू अचीव देम, दस इट इज़ अ रिगार्डेड एज अ फॉरवर्ड लुकिंग फंक्शन। यानी प्लानिंग को हम लोग फॉरवर्ड लुकिंग क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें हम लोग फ्यूचर में होने वाले एक्शन को पहले से डिसाइड करते हैं और ऑब्जेक्टिव को डिसाइड करते हैं। द सेकेंड पार्ट, कंट्रोलिंग इज अ बैकवर्ड लुकिंग फंक्शन। कंट्रोलिंग को हम लोग बैकवर्ड लुकिंग क्यों कहते हैं, बिकॉज इट इन्वॉल्व्स अ पोस्टमार्टम ऑफ द पास्ट एक्टिविटी ऑफ एन एंटरप्राइज एंड फाइंडिंग आउट डेविएशन फ्रॉम द टारगेट स्टैंडर्ड। यानी कंट्रोलिंग में हम लोग पास्ट एक्टिविटी का पोस्टमार्टम करते हैं, पता करते हैं कि हम अपने स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग कहाँ कहाँ चूक गए हैं, हम अपने स्टैंडर्ड को कहाँ कहाँ अचीव नहीं कर पाए। वेयर इज अ थर्ड पॉइंट, प्लानिंग इज अ बैकवर्ड लुकिंग फंक्शन बिकॉज प्लानिंग इज गाइडेड बाई पास्ट एक्सपीरियंस एंड करेक्टिव एक्शन टेकन इन द कंट्रोलिंग प्रोसेस, दस इज रिगार्ड इज अ बैकवर्ड लुकिंग फंक्शन। प्लानिंग जो है बैकवर्ड लुकिंग क्यों है, क्योंकि जब भी हम प्लान करते हैं तो पास्ट किसी भी मैनेजमेंट प्रोसेस में जो कंट्रोल से रिजल्ट आया है उसके हेल्प से हम फिर से रीप्लान करते हैं। जैसे आप यही देख लो, प्लानिंग है, ऑर्गेनाइजिंग है, स्टाफिंग है, डायरेक्टिंग है एंड कंट्रोलिंग है। आपने प्लान किया, उसके अकॉर्डिंग ऑर्गेनाइज, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, फिर कंट्रोलिंग क्या, आप फिर जब आप फिर से प्लान करोगे तो जो आपने कंट्रोलिंग किया, जो आपको रिजल्ट मिला है, उस बेसिस पे आप क्या करोगे, फिर से न्यू प्लान कमिट करोगे। यानी प्लान भी एक बैकवर्ड लुकिंग है, क्योंकि ये पास्ट एक्सपीरियंस, पास्ट कंट्रोलिंग प्रोसेस से जो रिजल्ट आते हैं उसके बेसिस पे फ्यूचर प्लान किया जाता है। कंट्रोलिंग इज अ फॉरवर्ड लुकिंग फंक्शन। व्हाई, द प्रोसेस ऑफ कंट्रोल नेसेसरी इन्वॉल्व्स एनालाइजिंग डेविएशन एंड टेकिंग करेक्टिव एक्शन विच एम्स टू इम्प्रूव फ्यूचर परफॉर्मेंस एंड अचीवमेंट ऑफ प्री डिटरमाइंड गोल, दस इट इज़ अ रिगार्डेड एज अ फॉरवर्ड लुकिंग फंक्शन। ये तो मैंने पहले भी बताया कि कंट्रोलिंग फॉरवर्ड लुकिंग है, क्योंकि कंट्रोलिंग से जो भी रिजल्ट आते हैं वो फ्यूचर में होने वाले प्लान्स के लिए हेल्पफुल होता है। सो अगर हम बात करें इस डायग्राम से, आप देखिए देख रहे हैं ये चलता जा रहा है, हमने प्लान किया, ऑर्गेनाइज किया, स्टाफ किया, डायरेक्टिंग किया, फिर कंट्रोलिंग, फिर कंट्रोलिंग के बाद फिर न्यू प्लान बनाया, यानी जो उस कंट्रोलिंग से रिजल्ट आया उस रिजल्ट की हेल्प से आप देख रहे हो हमने फिर से न्यू प्लान कनेक्ट किया, फिर यहाँ हमने ऑर्गेनाइज किया, स्टाफिंग किया, डायरेक्टिंग किया, कंट्रोल। यानी अगर आप देखो यहाँ प्लान जो है वो फॉरवर्ड लुकिंग है, यहाँ जो प्लान है वो बैकवर्ड लुकिंग है, क्योंकि वो प्रीवियसली जो कंट्रोल है उसके अकॉर्डिंग, यहाँ जो कंट्रोल है वो फॉरवर्ड लुकिंग है, और यहाँ जो कंट्रोल है वो कहीं ना कहीं इस प्लान पर डिसाइड है, सो ये बैकवर्ड लुकिंग है। सो कंट्रोलिंग हो चाहे प्लानिंग हो, वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटर रिलेट करता है, एंड दे आर बोथ फॉरवर्ड लुकिंग एज वेल एज द बैकवर्ड लुकिंग फंक्शन। सो द नेक्स्ट टॉपिक इज प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग। यू नो आपने प्लानिंग चैप्टर पढ़ा है, ऑर्गेनाइजिंग पढ़ा है, स्टाफिंग पढ़ा है और डायरेक्टिंग पढ़ा है।
तो इन सब का अपना एक एक प्रोसेस होता है, जैसे प्लानिंग में कुछ स्टेप्स होते हैं, ऑर्गेनाइजिंग में होते हैं, स्टाफिंग में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं जैसे रिक्रूटमेंट हो गया, सिलेक्शन हो गया, ट्रेनिंग हो गया, उनका अपना अपना प्रोसेस है। उस तरह से डायरेक्टिंग में भी हम लोग कई सारे एलिमेंट्स को पढ़ते हैं, सुपरविज़न, मोटिवेशन, लीडरशिप एंड कम्युनिकेशन, तो उनका भी एक प्रोसेस है। उसी तरह से जो मैनेजमेंट का लास्ट फंक्शन है उसका भी एक प्रोसेस है, यानी कुछ स्टेप्स हैं उसके जिसको हम कंडक्ट करते हैं और कंट्रोलिंग को इस्टेब्लिश करने की कोशिश करते हैं। देयर आर बेसिकली फाइव स्टेप्स इन द प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग। नंबर वन, सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड। नंबर टू, मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस। नंबर थ्री, कंपेयरिंग एक्चुअल परफॉर्मेंस विद स्टैंडर्ड। नंबर फोर, एनालाइजिंग डेविएशन। एंड नंबर फिफ्थ, टेकिंग करेक्टिव एक्शन। अगर आपको पूरे प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग को समझना है तो सबसे पहले आपको कंट्रोलिंग की डेफिनेशन को प्रॉपरली, मीनिंग को प्रॉपरली स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप देख सकते हो, द कॉन्सेप्ट ऑफ कंट्रोलिंग में कंट्रोलिंग की बेसिक मीनिंग गिवन है। सो कंट्रोलिंग रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड, यानी इसमें हम परफॉर्मेंस को मेज़र करते हैं स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग। यानी सबसे पहले मुझे क्या चाहिए कंट्रोलिंग के लिए, द फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिक्वायर द स्टैंडर्ड। नंबर सेकेंड, हम क्या करते हैं, मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस करते हैं, यानी एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेज़र करते हैं। देयर आफ्टर मेजरिंग डेविएशन, फिर हम डेविएशन कैलकुलेट करते हैं। डेविएशन कैसे होता है, स्टैंडर्ड ऑब्जेक्टिव माइनस एक्चुअल परफॉर्मेंस, तो स्टैंडर्ड कैलकुलेट होता, डेविएशन कैलकुलेट होता है। एंड देयर आफ्टर हम टेकिंग करेक्टिव एक्शंस को फॉलो अप करते हैं। सो द कंट्रोलिंग के पूरे प्रोसेस को स्टडी करने के लिए आपको ये डेफिनेशन, ये मीनिंग याद होनी चाहिए कि कंट्रोलिंग रेफर्स टू द प्रोसेस ऑफ मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस अकॉर्डिंग टू स्टैंडर्ड, मेजरिंग डेविएशन एंड टेकिंग करेक्टिव एक्शन टू अचीव प्री डिटरमाइंड गोल। सो यहाँ पे आप देखो कि प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग में दे आर बेसिकली फाइव स्टेप्स। द फर्स्ट स्टेप, सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, यानी हम सबसे पहले स्टैंडर्ड को, परफॉर्मेंस के जो स्टैंडर्ड्स हैं उसको डिसाइड करते हैं। नंबर सेकेंड, मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस, यानी हम उसके बाद जो एक्चुअल एक्टिविटी होती है, एक्चुअल परफॉर्मेंस होता है, उसको मेज़र करते हैं। नंबर थ्री, कंपेयरिंग एक्चुअल परफॉर्मेंस विद स्टैंडर्ड, यानी फिर हम अपने एक्चुअल परफॉर्मेंस को स्टैंडर्ड के साथ कंपेयर करते हैं कि हमने सोचा क्या था, हमने ऑब्जेक्टिव क्या रखा था और एक्चुअल में हम लोगों ने क्या काम किया। नंबर फोर, डेविएशन जो आता है विद द हेल्प ऑफ स्टेप नंबर थ्री, कंपेयरिंग एक्चुअल परफॉर्मेंस विद स्टैंडर्ड, उस डेविएशंस को एनालिसिस करते हैं कि कुछ डेविएशन होते हैं एक्सेप्टेबल होते हैं, कुछ डेविएशन एक्सेप्टेबल नहीं होते हैं, सो हम लोग डेविएशन को एनालिसिस करते हैं। एंड देयर आफ्टर टेकिंग करेक्टिव एक्शन, और उसके अकॉर्डिंग हम लोग फ्यूचर के लिए करेक्टिव एक्शंस को फॉलो करते हैं। सो हम लोग प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग के कुछ स्टेप्स आज के वीडियो में और कुछ स्टेप्स जो है नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो द फर्स्ट स्टेप ऑफ प्रोसेस ऑफ कंट्रोलिंग इज सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड आर द क्राइटेरिया अगेंस्ट विच एक्चुअल परफॉर्मेंस वुड बी मेजर्ड। दीज सर्व एज बेंच मार्क टूवर्ड्स विच एन ऑर्गेनाइजेशन स्ट्राइव टू वर्क। द फर्स्ट स्टेप ऑफ कंट्रोल प्रोसेस टू एस्टैब्लिश स्टैंडर्ड्स अगेंस्ट विच एक्चुअल रिजल्ट आर टू बी इवेल्युएटेड। स्टैंडर्ड आर सेट इन क्वान्टिटेटिव एज वेल एज क्वालिटेटिव टर्म्स, बट मैनेजर शुड ट्राई टू सेट स्टैंडर्ड इन क्वान्टिटेटिव टर्म्स विच कैन बी ईजली मेजर्ड एंड कंपेयर्ड लेटर ऑन। इफ स्टैंडर्ड आर सेट इन qualitative terms and efforts must be made to define them clearly for easy measurement. Due to changes taking place in internal and external environment, standard need to be revised regularly. देखिए, ये जो पूरा पहला steps दिया है, the first step of controlling process, कि हमें सबसे पहले performance के standard को decide करना चाहिए। अब ये standard होता क्या है, standard एक criteria है जिसमें हम actual performance को measure करते हैं और ये हमको एक benchmark present करता है, एक बेस प्रेजेंट करता है जिसको अचीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन वर्क करता है। अगर हम स्टैंडर्ड को फर्स्ट स्टेप मानते हैं कंट्रोलिंग प्रोसेस का, तो ये वो इसलिए मानते हैं क्योंकि हम उसी स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग अपने एक्चुअल रिजल्ट को इवेल्युएट करते हैं। जैसे अगर हमने पर डे 100 यूनिट्स प्रोड्यूस किया है, तो हम ये कैसे तय करेंगे कि हमने जो प्रोड्यूस किया है वो सफिशिएंट है कि कम है। हम उसका मेज़रमेंट, इवेल्युएशन उस बेसिस पे करेंगे कि हमारा स्टैंडर्ड क्या था।
अगर हमारा स्टैंडर्ड 100 यूनिट्स पर डे का चल रहा है सो हम लोग अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर रहे हैं। बट अगर हम पर डे 150 यूनिट्स का टारगेट लेके चल रहे हैं और उसके बावजूद अगर हम 100 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसका मतलब हम अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव नहीं कर पा रहे हैं। सो बेसिकली स्टैंडर्ड हमको ये बताता है कि हमारा एक्चुअल रिजल्ट सही डायरेक्शन में है कि नहीं, हम उससे कितना पीछे हैं।